तो आज मैं पता लगने वाला हूँ कि हम लोकल ट्रेन के अंदर फ्री में ट्रेवल कर सकते हैं। तो उसका पता लगाने के लिए मैं सीधा चलाता हूँ स्टेशन के लिए और थोड़ी देर में फाइनल स्टेशन पे पहुंच जाता हूँ। और स्टेशन के बाहर पहुंचे मैंने जैसा उससे बिल्कुल अलग हुआ। यहाँ अंदर जाने के दो रास्ते थे, तो गाइस मैं दूसरे नंबर का रास्ता पकड़ के सीधा अंदर चला जाता हूँ, जहाँ से मुझे मेन गेट से भी घुसना पड़ा। तो उसके बाद मैं अंदर तो चला जाता हूँ, बट गाइस मैं आँख नाक कान सब खुले रखने पड़ रहे थे, क्योंकि गाइस कहीं से भी टीटी आ सकता था। बट फाइनली थोड़ी देर में हमारी ट्रेन आ जाती है। और गैस इसके बाद मैं जैसे अंदर जा रहा हूँ तो मैं देखता हूँ पैर धरने की जगह भी नहीं थी और गर्मी भी काफ़ी ज़्यादा लग रही थी। बट गैस थोड़ी देर बाद हमारी ट्रेन चल जाती है तो थोड़ी शांति आती है। और चलते चलते गैस इसको 2 आवर हो चुके थे, तो गैस मुझे खड़ा था तो मेरे पैर काफ़ी ज़्यादा दर्द करने लग रहे थे। बट फाइनली 3 आवर तक चलने के बाद ये फाइनली हमारे स्टेशन पर रुक जाती है। एंड इसके बाद मेरे गेट पर मैं जैसे जा रहा हूँ तो मैं देखता हूँ कि वहाँ पर टीटी खड़ा हुआ है। टीटी से बचने के लिए मैं टीटी का इधर उधर जाने का थोड़ा वेट करने लग जाता हूँ। जैसे टीटी वहाँ से चला जाता है तो गाइस मैं जल्द से बाहर निकल जाता हूँ। गाइस तुम्हें ऐसा बिल्कुल भी मत करना।